कफ सिरप सहित 4 जन को गिरफ्त कला बलांगीर पुलिस। 1850 बोतल कफ सिरप जबत करी 4 जन अभियुक्त को गिरफ्त करिछि बलांगीर टाउन पुलिस। एक सांबादिक सम्मेलन द्वारा सूचना देइछंती बलांगीर सदर एसडीपीओ। दिए सूचना अनुसार विपुल परिमाण कफ सिरप बलांगीर सहर भितर को आसुथिबा कोनोसी सूत्ररु पुलिस पाखकु खबर पहुंचथिला। एहापरे बलांगीर एसपी को निर्देश क्रमे तुरंत एक स्वतंत्र टीम गठन करा देई बलांगीर सुदपड़ा बाईपास रास्ता उपरे रेड करा दैथिला। सेठारे 1850 बोतल कफ सिरप लोड होइतिबा एक ऑटो रिक्शा को पुलिस काबू करबा सह 4 जन अभियुक्त को गिरफ्त करथिला। ए घटना रे व्यवहृत एक बुलेट मोटरसाइकल मध्य जबत होइतिबा कुहा जायछि। तेबे गिरफ अभियुक्त माने बलांगीर सहर तथा आखपाख अंचल पूर्वरु मध्य कफ सिरप बिक्री करि आसुथिले। गिरफ अभियुक्त माने हेले बलांगीर चंद्रशेखर नगर मोहम्मद इब्रान, लक्ष्मी नगर पड़ार पंज मेहर, बलांगीर सदर थाना अंतर्गत चूड़ापालीर तियान ओरफ सुदर्शन नायक एवं पुईंतला थाना बेलबाहाली गाँवर ऑटो ड्राइवर दैतरी साय बोली पुलिस पक्षर सूचना मिली। तेबे गिरफ अभियुक्त मानक ठारू 4टी मोबाइल फोन मध्य जबत होइतिबा जणा पड़िछि। निर्वाचन समय बलांगीर पुलिस पक्षर जोरसोर नाकाबंदी चलता समय विपुल परिमाण कफ सिरप जबत घटना साधारण चर्चार विषय पलटि। आज दिन 12:20 पाखापाखि आमर बलांगीर पुलिस को गोटे खबर आसाला कि आगामी दिन में इलेक्शन अच्छी तो से हिसाब से किसी कफ सिरप टाउन भीतर को एंट्री कर ह्यूज क्वांटिटीर और सेगुड़ा सब ड्रग पेडलर को बिक्री होगापी अणाई खबर आसाला। खबर है एसपी का निर्देश में गोटे टीमटे कर सागे सागे रेड करा आमर ये रेड रे टाउन पुलिस और बलांगीर पुलिस इनवल्व होकर बाईपास रोड छक पाखे गोटे ऑटो को डिटेन कराला। आमर बलांगीर बाईपास रोड जो अच्छी एटा बलांगीर टाउन भीतर जो बाईपास अच्छी सुदपड़ा पाखे ओवरब्रिज से पाखे रेड कराला। पाखे गोटे ऑटोटे सीज कराला। ऑटो भितर आप देखुं से प्राय 1803 कार्टून 1850 बोतल कफ सिरप से थिला जबत कराला। गोटे 4 जन आक्यूज हेठू धराई गोटे बुलेट गाड़ीटे थिला जोटा कि इनवल्व थिला ए ट्रांजैक्शन से सीजर होइछि। मोबाइल 4टा सीजर होइछि। एथिरे जना पड़ला कि ये जो आक्यूज मैंने बर्तमान धराई भर पंचा मेहर लक्ष्मी नगर पड़ार बलांगीर सी ए मुख्य कारपेटदार थे और सी को स्टॉक करी विभिन्न ट्रक पेडलर मान को बिक्री करुले। आगामी टाइम रे टाउन भितर बिक्री कर योजना थिला। एवं यही जो ड्रग ट्रांजैक्शन है आहुरी एक्यूज 10-15 जन खंडे इनवल्व अच्छा जो मानक आमर चेष्टा चली केस अरेस्ट करा फरवर्ड करा सब जोड़ा आसी एगुड़ाक सब जहाँ प्राथमिक तदंत जना पड़ी एगुड़ा सब भुवनेश्वर पटर आसी तार सोर्स को आम इनवल्व करने जो एक्यूज मैंने धराई से प्रीवियस केस मान अच्छी से केस मानक टैग कर जहाँ बर्तमान सुधा मार्केट वैल्यू यार अच्छी 2 लाख टंकार अधिक हम निश्चित रूप से आपड़ जमी देखुं एवं बलांगीर टाउन पुलिस तरफ बलांगीर पुलिस तरफ नाका लगी इंटेंसिव पेट्रोलिंग इलेक्शन समय जमी अबाध निरपेक्ष इलेक्शन हो मद एवं कफ सिरप ये सब टू माने सीजर करने आम यथासंभव चेष्टा करुँ आगू सब रेड जारी रहे नहीं सेमिति तो स्टेटमेंट से मैंने कहूना बट जहाँ टाउन भितर ही ड्रग पेडलर को यूज करे। बलांगीर गुप्तेश्वर पोस्टिंग रिपोर्ट खबर ओडिशा।